Hello everyone and welcome back to BST lovers or business lovers. Guys, last time we learned about features and objectives of business and role of profit in the business, right? So whomever haven't seen those videos up to now, firstly go and watch them. Otherwise, really you will not be able to understand this one too. I will provide link in the description, so visit now both those videos firstly, then we will go forward. Now I wish all of you that whomever is going forward with me have already seen those two videos too. So guys, let's begin without watching wasting any time. So today we will read about classification of business activities. Guys, business activities are classified on the various bases, but commonly we classify it on the basis of functions. So according to basis of its function, business activities can be classified into two broad categories, that is industry and commerce. Firstly, we will go forward for the industry. Friends, I have explained whole the topic of industry in this video and describe commerce and its function. So for classification of commerce and for further topics, you have to visit my another video. So let's start with our first topic, that is industry. What do you mean by industry? Industry means uh, it refers to an activity which converts raw material into finished goods और इन यूजफुल प्रोडक्ट्स. यानी कि इंडस्ट्री क्या होता है, एक ऐसी जगह है या एक ऐसी चीज़ जहाँ पे किस टाइप की एक्टिविटीज़ होती है, रॉ मटेरियल्स को फिनिश गुड में चेंज करने की या फिर कोई भी एक यूज़फुल प्रोडक्ट में चेंज करने की जो कन्वर्टेशन एक्टिविटीज़ जो भी होती हैं वो इंडस्ट्री में होती है. नॉर्मली हम लोगों के दिमाग में भी आता है ना कि इंडस्ट्री मतलब कोई भी चीज़ हमने ली और उसको ना कन्वर्ट करी होगी रॉ मटेरियल से. डेफिनेट सी बात है, इंडस्ट्री तो नॉर्मली सबको पता ही होता है कि इंडस्ट्री में क्या होता है, एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे हम लोग रॉ मटेरियल्स को फिनिश गुड में चेंज करते हैं. हमारे घर की सारी चीज़ें इंडस्ट्रीज़ में ही बनती है, राइट. तो इंडस्ट्री क्या होगा, ऐसी जगह जहाँ पे रॉ मटेरियल्स को हम फिनिश गुड में चेंज कर देते हैं. नाउ इंडस्ट्री जो होती है ना, इंडस्ट्री भी बहुत सारे टाइप्स में डिवाइडेड होती है. बहुत सारे तो नहीं कहूँगी, बट दिस इज डिवाइडेड अंडर थ्री टाइप्स, दैट इज प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी. So what does primary refers to? Primary industry refers to or it relates with the natural resources. यानी हम किसी भी नेचुरल रिसोर्स से डील कर रहे हैं. अगर मैं मिनरल्स की बात कर रही हूँ, मैं फिशेस की बात कर रही हूँ, या किसी भी और लिविंग ऑर्गेनिजम्स की किसी भी चीज़ की बात कर रही हूँ, मैं डेयरी खोल रही हूँ, कुछ भी खोल रही हूँ, या मैं फॉरेस्ट से वुड लेके आ रही हूँ, या मैं कुछ भी फॉरेस्ट से नेचुरल रिसोर्स लेके आ रही हूँ और उससे अपना कोई भी नया प्रोडक्ट बना रही हूँ, कोई भी एक यूज़फुल प्रोडक्ट फिनिश गुड बना रही हूँ, दैट ऑल थिंग कम अंडर प्राइमरी इंडस्ट्री. यानी मैं जब भी नेचुरल रिसोर्सेज से डील करती हूँ, एट दैट टाइम आई एम डूइंग प्राइमरी इंडस्ट्री. फाइन. नाउ प्राइमरी इंडस्ट्री भी फर्दर डिवाइडेड है, दैट इज एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री एंड जेनेटिक इंडस्ट्री. गाइज, मैंने ना इसको अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया है. आप ध्यान देना कि तीनों इंडस्ट्रीज जो हैं, इन तीनों के अंदर प्राइमरी इंडस्ट्री, सेकेंडरी इंडस्ट्री एंड टर्शरी इंडस्ट्री. प्राइमरी की एक अलग अपने वो अलग तरीके से वो उसके अलग अलग टाइप्स हैं. सेकेंडरी के अपने अलग टाइप्स हैं. और हमारे जो ये लास्ट टर्शरी है उसका मतलब टाइप्स तो नहीं, मतलब उसकी कुछ चीज़ें दे रखी हैं, तो आप ध्यान से पढ़ना, कंफ्यूज मत होना. ओके. नाउ हम कहाँ थे, प्राइमरी इंडस्ट्री के टाइप्स, राइट. फर्स्ट टाइप इज एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री एंड सेकेंड वन इज जेनेटिक. Firstly, we will go ahead with the extractive industry. What does this mean? It involves with extraction of something from natural resources. यानी हम लोग क्या करते हैं, कोई भी चीज़ नेचुरल नेचर से एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं या फिर कोई भी नेचुरल रिसोर्स एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं. इट्स मीन वी आर एंगेज विद एक्सट्रैक्शन ऑफ एक्सट्रैक्शन इंडस्ट्री, एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री. यानी फॉर एग्जांपल मैंने एक्सट्रैक्शन ऑफ फिशेस फ्रॉम द रिवर, यानी मैं एक्सट्रैक्ट कर रही हूँ फिशेस रिवर से, तो दैट मीन्स मैं कोई भी नेचुरल रिसोर्स एक्सट्रैक्ट कर रही हूँ ना, अर्थ से ही या रिवर से, तो मैं एक नेचुरल रिसोर्स एक्सट्रैक्ट कर रही हूँ, इट विल कम्स अंडर एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री. या फिर आई एम टॉकिंग अबाउट माइनिंग. माइनिंग में क्या होता है, हम मिनरल्स एक्सट्रैक्ट करते हैं अर्थ से, राइट. तो दीज बोथ थिंग्स कम अंडर एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री. Now, next one or the second one of primary industry is genetic industry. Genetic industry क्या होती है? This industry involves with the activities of rearing, breeding of living organisms, that is birds, plants, etc. यानी कुछ भी, यानी एक ऐसी इंडस्ट्री जहाँ पे हम लोग
किस टाइप का काम करते हैं, रेयरिंग हो गया, ब्रीडिंग हो गया, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की रेयरिंग या ब्रीडिंग करवा रहे हैं, इट्स मीन वी आर इंगेज इन जेनेटिक इंडस्ट्री। जेनेटिक इंडस्ट्री का एक एग्जांपल और होता है, जैसे हमने डेयरी खोल रखी है, या फिर हम लोग फिशेस को पॉन्ड्स में ग्रो अप करवा रहे हैं, या फिर हमने कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म से रिलेटेड अगर हम उनको पाल रहे हैं, पोल्ट्री फार्म्स जो होते हैं, दीज ऑल थिंग्स कम अंडर जेनेटिक इंडस्ट्री। आई विश यू अंडरस्टैंड दैट थिंग। तो प्राइमरी इंडस्ट्री यहाँ खत्म होती है, लेट्स गो फॉरवर्ड towards the second one, that is secondary industry. Second one is secondary industry. तो secondary industry क्या होता है, this industry involves in the activities of changing raw material into finished goods, यानी ये आपकी फॉर्म यूटिलिटी, इफ़ यू रिमेंबर दैट थिंग, वो आपका फॉर्म चेंज कर देती है। रॉ मटेरियल्स को हमें फिनिश गुड्स में चेंज करना है, राइट। तो हम जब भी किसी भी रॉ मटेरियल को हम फिनिश गुड में चेंज करते हैं, दैट कम्स अंडर सेकेंडरी इंडस्ट्री। गाइस एक और लॉजिक वाली बात है, मैं आपको बताना चाहूँगी दैट सेकेंडरी इंडस्ट्री क्या करती है, सेकेंडरी इंडस्ट्री प्राइमरी इंडस्ट्री से रॉ मटेरियल्स लेके आती है। कि हमने क्या पढ़ा, प्राइमरी इंडस्ट्री क्या करती है, रॉ मटेरियल्स को इकट्ठा करती है ना, नेचर से रॉ मटेरियल्स इकट्ठा करती है। तो प्राइमरी इंडस्ट्री जो रॉ मटेरियल इकट्ठा करेगी, वो सेकेंडरी इंडस्ट्री अपने इंडस्ट्री के अंदर लेके आएगी और उसको रॉ मटेरियल को क्या करेगी, एक यूजफुल गुड या फिर एक फिनिश गुड में चेंज कर देगी। आई विश यू अंडरस्टैंड दैट। नाउ सेकेंडरी इंडस्ट्री के बाद हम उसके पढ़ेंगे टाइप्स, दैट सेकेंडरी इंडस्ट्री ऑल्सो डिवाइडेड अंडर two different types, that is manufacturing industry and construction industry. What do you mean by manufacturing industry? That is these industries are engaged in the process of converting raw material into finished goods. Manufacturing वही होता है कि हम कोई भी चीज़ मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, राइट। वही जो सेकेंडरी इंडस्ट्री हमने पढ़ा वही मैन्युफैक्चरिंग में आता है। कोई भी चीज़ हम मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, लेकिन वो कोई भी चीज़ क्या होनी चाहिए, एक ऐसी चीज़ जो रॉ मटेरियल से हम लोग क्या करें फिनिश गुड में। वैसे हर चीज़ रॉ मटेरियल फिनिश गुड में ही होती है, लेकिन एक ऐसी चीज़ जो कि हम लोग बना रहे हैं, राइट, इसको हम मैन्युफैक्चर करते हैं। कोई भी चीज़ जो हम कंज्यूमेबल आइटम्स होते हैं, इंडस्ट्रीज़ के आइटम्स होते हैं, किसी भी चीज़ के आइटम्स जो होते हैं, अगर उन गुड्स को हम लोग क्या करते हैं, मैन्युफैक्चर करते हैं, फिनिश गुड में चेंज करते हैं, दैट मीन्स वी आर एंगेज इन मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। नाउ सेकेंड वन वॉज इन इसके अंदर भी ना दो टाइप्स आते हैं, दैट इज़ कंज्यूमर गुड्स एंड इंडस्ट्रियल गुड्स। व्हाट डू यू मीन बाय कंज्यूमर गुड्स, बहुत इजी है दिमाग लगाना। देखो कंज्यूमर से रिलेटेड है, यानी जो भी चीज़ हम कंज्यूम करते हैं, वी ऑल आर कंज्यूमर्स, वी ऑल कंज्यूम समथिंग, राइट। कुछ ना कुछ होता है डेली बेसिस पे, हम लोग हर चीज़, बहुत सारी चीज़ें होती है जो हम डेली बेसिस पे कंज्यूम करते हैं। सोप हो गया, ऑयल हो गया, यानी बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है जो हम कंज्यूम करते हैं, राइट, जो डेली बेसिस पे होते हैं, क्लोथ्स वगैरह होते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हम लोग कंज्यूम कर जाते हैं ना, these all comes under consumer goods। जो भी हमारे कंज्यूमर गुड्स होते हैं, नॉर्मली सबको पता ही होता है कंज्यूमर गुड्स क्या होते हैं। तो मैन्युफैक्चरिंग के अंदर भी कंज्यूमर गुड्स भी प्रोड्यूस किए जाते हैं। और आप लोगों ने भी अकाउंट्स में पढ़ा होगा ना कि हमारे कुछ इंडस्ट्री के भी गुड्स होते हैं ना। अब इंडस्ट्री वाले भी थोड़ी ऐसे बिना उसके काम करेंगे, इंडस्ट्री के गुड्स भी तो कहीं प्रोड्यूस होते होंगे। तो इंडस्ट्रियल गुड्स में क्या आता है, इंडस्ट्रियल गुड्स के अंदर वो ही आता है कि जो भी इंडस्ट्री से रिलेटेड गुड्स होते हैं, जैसे टूल्स, मशीनरी, इक्विपमेंट्स, ये सारी चीज़ें किस में आती है, इंडस्ट्रियल गुड्स में। आई विश यू अंडरस्टैंड इट। कंज्यूमर में क्या आता है, ऐसी सारी चीज़ें जो हम कंज्यूम करते हैं, और इंडस्ट्रियल में क्या आते हैं, ऐसे गुड्स जो कि इंडस्ट्रीज़ में यूज़ किए जाते हैं, जस्ट और जस्ट इंडस्ट्रीज़ में यूज़ किए जाते हैं, दैट गुड्स कम अंडर इंडस्ट्रियल गुड्स। ओके, नाउ लेट्स गो फॉरवर्ड, दैट इज मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। सेकेंडरी में क्या क्या चीज़ें थी, एक तो मैन्युफैक्चरिंग थी और दूसरा क्या था, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री था। तो मैन्युफैक्चरिंग में हमने ये सब कुछ मैन्युफैक्चर करना सीखा। लाइक मैंने कहा ना, कोई भी आइटम हम रॉ मटेरियल से फिनिश गुड में चेंज कर रहे हैं, दैट इज़ कम अंडर मैन्युफैक्चरिंग। कंस्ट्रक्टिव में क्या होता है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज़ में हम लोग कंस्ट्रक्शन करते हैं किसी भी चीज़ का। यहाँ पे भी हम एक रॉ मटेरियल क्या है, हमारा सीमेंट हो गया, ये भी और बहुत सारी चीज़ें होती है। इनफैक्ट हम लोग कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में भी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री की हेल्प लेते हैं, क्योंकि सीमेंट वगैरह जो होता है या फिर और भी बहुत सारी चीज़ों भी इसमें काम आती हैं, वो सारी कहाँ से आती है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री से ही आती है। तो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री क्या करती है, कंस्ट्रक्ट करती है रोड्स वगैरह, ब्रिजेस वगैरह, कोई भी एक ऐसी चीज़ जो कंस्ट्रक्ट की जाएगी, ब्रिजेस, बिल्डिंग्स, रोड्स वगैरह, ये सब क्या है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के अंडर आएगा। हम लोग कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, बहुत ईजी है, कंस्ट्रक्टिव इंडस्ट्री कंस्ट्रक्शन कर रहे होंगे। ओके, तो लेकिन एक इसका यूनिक फीचर होता है,
वॉट इज़ दैट, हम लोग मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के जो भी कमर्शियल गुड्स होते हैं, कंज्यूमर गुड्स होते हैं, या फिर जो भी इंडस्ट्रियल गुड्स होते हैं, वो मार्केट में ला सकते हैं। लेकिन व्हाट डू यू थिंक, हम कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के गुड्स को मार्केट में ला सकते हैं? आप बिल्डिंग को उठा के मार्केट में ला सकते हो? रोड को उठा के मार्केट में ला सकते हो? नो, दैट इज इट्स यूनिक फीचर, आप इसको मार्केट में शो नहीं कर सकते हो। ओके, नाउ नेक्स्ट वन इज लास्ट वन, जो हमने फर्स्टली हमने पढ़ लिया प्राइमरी, सेकेंडली हमने पढ़ लिया सेकेंडरी इंडस्ट्री, एंड थर्ड वन और लास्ट वन इज आर टर्शरी इंडस्ट्री। व्हाट डू यू मीन बाय टर्शरी इंडस्ट्री? गाइस, टर्शरी इंडस्ट्री को हम लोग सर्विस इंडस्ट्री भी कहते हैं, और इसका आंसर मैं आपको इसी वीडियो में दूंगी, दैट वाई वी कॉल टर्शरी इंडस्ट्री सर्विस इंडस्ट्री टू। तो टर्शरी इंडस्ट्री कंसर्न विद प्रोवाइडिंग सर्विसेज। तो टर्शरी इंडस्ट्री क्या है, कंसर्न है क्या प्रोवाइड करने में, सर्विसेज प्रोवाइड करने में। अब कोई भी इंडस्ट्री सिर्फ और सिर्फ सर्विसेज प्रोवाइड करेगी, तो कांट वी कैन कॉल इट सर्विस इंडस्ट्री टू? Yeah, we can. That's why tertiary industry many of times known as also service industry. तो many of times ये question भी आता है why we call tertiary industry service industry, या फिर आपको confuse करने के लिए भी आ जाता है explain service industry. तो service industry and tertiary industry are similar. Don't confuse in those both things. और tertiary industry को service industry इसलिए बोला जाता है because tertiary industry is concerned with providing services which facilitate a smooth flow of goods and services. यानी goods और services का smooth flow में टर्शरी इंडस्ट्री हमारी हेल्प करती है। अब टर्शरी इंडस्ट्री किस तरीके से हेल्प करती है? टर्शरी इंडस्ट्री प्रोवाइड वेरियस फैसिलिटीज टू अस, दैट्स व्हाई इट हेल्पिंग अस। कैसे, कौन कौन सी फैसिलिटीज? फर्स्टली इज ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी, जो कि बहुत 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 इंपॉर्टेंट होती है किसी भी इंडस्ट्री के अंडर। गाइस, आप लोगों को ट्रांसपोर्टेशन पता ही होगा। आप खुद सोचो, अगर ट्रांसपोर्टेशन नहीं होता तो क्या कोई भी इंडस्ट्री अपना रॉ मटेरियल या फिनिश गुड मार्केट में पहुंचा पाती? प्राइमरी इंडस्ट्री अपना रॉ मटेरियल सेकेंडरी के पास नहीं पहुंचा सकती, सेकेंडरी अपना रॉ मटेरियल मार्केट में नहीं पहुंचा सकती, तो ना तो हम उसको यूज़ कर पाएंगे, राइट? अगर ट्रांसपोर्टेशन होगा ही नहीं तो हम कोई भी बिजनेसमैन, कोई भी इंडस्ट्री क्या अपना गुड हमारे सामने ला के दे पाएगी हमें? नो। So transportation facility is very important facility of tertiary industry. Second one is advertisement. Advertisement क्या होता है? You know very well कि हम लोग जो एडवर्टीजमेंट देते हैं, जो हम लोग पेपर्स वगैरह में, टीवीज़ वगैरह में जो एडवर्टीजमेंट्स आते हैं, मैगजीन्स में एडवर्टीजमेंट्स आते हैं, एडवर्टीजमेंट में क्या होता है? कोई भी इंडस्ट्री, कोई भी बिजनेसमैन अपने प्रोडक्ट को उसमें शो करता है, उसके बारे में नॉलेज देता है कि उसको किस तरीके से यूज़ करना है, डू यू नीड दैट और यू डोंट, व्हाट इज़ द प्राइस ऑफ दैट थिंग, है ना? तो ये सारी चीज़ें, नॉलेज देना, कंज्यूमर को नॉलेज देना कोई भी प्रोडक्ट के बारे में, व्हाट हेल्प अस इन दैट थिंग, एडवर्टीजमेंट हेल्प अस इन दैट थिंग। यानी कंज्यूमर को नॉलेज प्रोवाइड करने का काम कौन करेगा? एडवर्टीजमेंट। थर्ड वन इज बैंकिंग फैसिलिटीज़। अब हमारे पास जो ये हमारी इंडस्ट्रीज़ होती हैं, ये लोग ना बहुत मैनी ऑफ टाइम्स क्या होता है, दे वांटेड लोन्स, सो फ्रॉम वेयर दे विल गो एंड हैव द लोन्स? just bank will help them to get the loans, और many other facilities also provided by banks to them. like आप लोगों ने ना एक सेविंग अकाउंट होता है और एक और होता है, दैट इज करंट अकाउंट। सेविंग अकाउंट तो हम सबके लिए होता है, राइट? लेकिन करंट अकाउंट दैट इज जस्ट फॉर द बिजनेसमैन्स, जो कि क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ बिजनेसमैन इसको खोलते हैं। ये स्पेशली बैंक बिजनेसमैन्स के लिए प्रोवाइड करता है, सो दैट क्या हो सके वो फ्यूचर में, क्योंकि बिजनेसमैन क्या करता है, बहुत सारी ट्रांजेक्शन होती है उसकी, डेली बेसिस पे हज़ारों ट्रांजेक्शन होती हैं। तो अगर अब नॉर्मली सेविंग अकाउंट में ऐसा नहीं कर सकते ना, एक लिमिटेड नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन आप कर सकते हो एक ही टाइम पे, बट in current account there is nothing like that. तो many other facilities also are there, like एक तो लोन दिया, एक अब मैंने आपको करंट अकाउंट बताया, थर्ड वन इज ओवरड्राफ्टिंग, और भी बहुत सारी फैसिलिटीज़ होती है जो कि बैंक हमें प्रोवाइड करता है, और आप ये सारी फैसिलिटीज़ फ्यूचर में जाके पढ़ने वाले हो बिजनेस के अंदर ही। सो अभी आप इतना जानो कि बैंकिंग क्या करता है, हमें फैसिलिटेट करता है अलग अलग इंडस्ट्रीज़ को टू, मतलब उनका स्मूथ फ्लो के लिए। नाउ नेक्स्ट वन इज इंश्योरेंस। इंश्योरेंस क्या करता है, बिजनेसमैन या फिर इंडस्ट्रीज़ को रिस्क ओवरकम करने के लिए हेल्प करता है, राइट? इंश्योरेंस तो आप लोग सब जानते हो कि हम किसी भी चीज़ का इंश्योरेंस ले सकते हैं और बाद में हमारा कोई भी नुकसान होता है तो हम उसका क्लेम भी उससे ले सकते हैं, तो इसकी वजह से हमारा जो रिस्क होता है वो ओवरकम हो जाता है या फिर कम हो जाता है।
उसके बाद है वेयर हाउसिंग. व्हाट डू यू मीन बाय वेयर हाउसिंग? आप लोगों ने मैनी ऑफ टाइम सुना होगा ना कि जैसे टमाटर होते हैं या फिर बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि एक सीज़न में प्रोड्यूस होती है, लेकिन सप्लाई वो पूरे साल होती है, राइट? बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं. ऐसा कैसे होता है? ऐसा बाय द हेल्प ऑफ वेयर हाउसिंग होता है. वेयर हाउसिंग में क्या होता है, एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे हम लोग गुड्स को ऐसे मतलब उनके हिसाब से, जिस टाइप के गुड्स हैं उनके हिसाब से हम उनको स्टोर कर सकते हैं. और जब भी कंज्यूमर उनको डिमांड करेगा मार्केट में, बिजनेसमैन क्या करता है, उसको सप्लाई कर देता है मार्केट में. और जो कंज्यूमर को जब भी उसकी ज़रूरत होती है, ही और सी कैन टेक दैट गुड फ्रॉम द मार्केट. तो वेयर हाउसिंग हमें एक फैसिलिटेट करता है, स्टोरिंग फैसिलिटीज़ हमें प्रोवाइड करता है कोई भी गुड्स स्टोर करने में. फॉर एग्जांपल मान लो आलू, प्याज या टमाटर कोई भी चीज़ है, आप उसको एक महीना रख दो, सड़ नहीं जाएंगे क्या? लेकिन वेयर हाउसिंग में पूरे पूरे साल पड़े रहते हैं. उसके हिसाब से उनको टेम्परेचर और उसके हिसाब से उनको ऐसी प्लेस प्रोवाइड की जाती है चीज़ों को, पेरिशेबल थिंग्स या फिर फायर के जो भी थिंग्स होते हैं, कोई भी चीज़ होती है, उनके हिसाब से उनकी वेयर हाउसिंग होती है, उनके हिसाब से उनके वेयर हाउसेज होते हैं. और उस तरीके से उनको स्टोर किया जाता है ताकि फ्यूचर में उनकी ज़रूरत कभी भी पड़े तो बिना नुकसान हुए ईजिली हम उसको स्टोर कर सकें, और जब भी ज़रूरत पड़ेगी वो उसको हम ईजिली सप्लाई कर सकते हैं. सो गाइस, टर्शरी इंडस्ट्री आपको समझ में आया. नाउ इसके बाद आता है हमारा लास्ट टॉपिक, दैट इज़ कॉमर्स. हमने इंडस्ट्री पढ़ लिया. सेकेंड वन जो हमारा था कॉमर्स. नाउ वी आर गो फॉरवर्ड इट. कॉमर्स, व्हाट डू यू मीन बाय कॉमर्स? गाइस, कॉमर्स हम सब पढ़ रहे हैं, राइट? हम सब का काम क्या, अगर फॉर एग्जांपल फ्यूचर में आप लोग कॉमर्स मतलब कॉमर्स की फील्ड में अगर आप लोग बाई चांस जाते हो तो कॉमर्स का काम क्या होता है? कॉमर्स की फील्ड में जो लोग होते हैं उनका काम क्या होता है? कंज्यूमर और प्रोड्यूसर को मिलाने का, राइट? जो बिजनेसमैन होते हैं क्या करते हैं, या तो ये मैन्युफैक्चर करते हैं या तो ये क्या करते हैं, बीच की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं. एक लिंक जनरेट करते हैं प्रोड्यूसर और कंज्यूमर के बीच में. कोई भी चीज़ को प्रोवाइड करने का काम कौन करता है? कंज्यूमर, कॉमर्स करता है. तो कॉमर्स refers to all those activities which help directly or indirectly in the distribution of goods इन द अल्टीमेट कंज्यूमर. यानी कि कॉमर्स क्या करता है, हेल्प करता है, वो सारी एक्टिविटीज़ वो करता है जो कि हमें हेल्प करे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली डिस्ट्रीब्यूट करने में गुड्स एंड सर्विसेज टू द अल्टीमेट कंज्यूमर. कि कोई भी ये क्या करेगा, एक लिंक बनाएगा प्रोड्यूसर और कंज्यूमर के बीच में, चाहे वो डायरेक्टली हेल्प करे चाहे इनडायरेक्टली हेल्प करे, और हेल्प करेगा हमें डिस्ट्रीब्यूट करने में गुड्स कहाँ तक, अल्टीमेट कंज्यूमर. यानी एक जो रियल कंज्यूमर है जो कि एक लास्ट में उसको कंज्यूम करने वाला है गुड्स को, वहाँ तक पहुँचाने में कौन हेल्प करेगा? हमारी कॉमर्स हेल्प करेगा. नाउ कॉमर्स के फंक्शंस क्या होते हैं? कॉमर्स के फंक्शंस आप अच्छी तरीके से समझ जाओगे व्हाट डज कॉमर्स मीन्स. फर्स्टली कॉमर्स का फंक्शन होता है हेल्प्स इन रिमूविंग हिंड्रेंस ऑफ पर्सन. सेकंड वन इज हेल्प्स इन रिमूविंग हिंड्रेंस ऑफ प्लेस. थर्ड वन इज हेल्प्स इन रिमूविंग हिंड्रेंस ऑफ टाइम, helps in removing hindrance of exchange, helps in removing hindrance of risk, and helps in removing hindrance of knowledge. हम एक एक करके सारे के सारे टॉपिक्स पढ़ेंगे. Let's go firstly towards the first topic, that is helps in removing the hindrance of person. गाइज, आप लोग पर्सन के हिसाब से क्या समझते हो? अब मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ. फॉर एग्जांपल मैं एक मैन्युफैक्चर हूँ, मैं फर्नीचर प्रोड्यूस करती हूँ और यू वांटेड टू बाय द फर्नीचर. मैं बाय चांस कहीं मुंबई में रहती हूँ और आप लोग यहीं गुड़गांव में रहते हैं या फिर दिल्ली में रहते हैं या कहीं भी रहते हैं. तो हम दोनों के बीच बहुत ज़्यादा डिफरेंस है. और डिड यू नो कि मैं कहाँ रहती हूँ कहाँ नहीं रहती हूँ? आप लोग क्या जानते हो कि आप जो भी गुड्स खरीदते हो वो कहाँ प्रोड्यूस किया जाता है, उसका मैन्युफैक्चरर कौन होता है, कौन प्रोड्यूस करता है, किस तरह प्रोड्यूस करता है, किस जगह पे ये है? या फिर अब जैसे आप लोग ना कई चीज़ें खरीदते होगे, जैसे आप पतंजलि की चीज़ें खरीदते होगे या फिर आप लोग बहुत सारी चीज़ें होंगी जो आप खरीदते होगे जो कि आपके स्टेट में ना हो के, आपकी सिटी में ना हो के कहीं और मैन्युफैक्चर होती होंगी. मैनी ऑफ टाइम्स वी बाय समथिंग दैट इज़ प्रोड्यूस इन फॉरेन कंट्रीज़. तो वो सारी चीज़ों के लिए आप क्या वहाँ उस प्रोड्यूसर के पास जाते हो कि भाई भैया मेरे को ये चीज़ चाहिए, आप मेरे को ये दे दोगे? डेफिनेट सी बात है, जो मैन्युफैक्चर तो कभी आपको देगा ही नहीं, वो आपको बल्क में चीज़ें देगा. तो अब हम इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं? सो कॉमर्स हेल्प अस टू डू सो. कॉमर्स क्या करता है, एक लिंक बनाएगा एक मैन्युफैक्चर और हमारे बीच में. आप लोगों को होलसेलर और रिटेलर्स के बारे में तो पता ही होगा, राइट? होलसेलर और रिटेलर्स क्या होते हैं? दीज आर द लिंक्स फॉर दैट
थिंग, यानी कि होलसेलर और रिटेलर क्या करता है, प्रोड्यूसर से और मतलब लाता है और हमें अल्टीमेट कंज्यूमर्स तक को पहुंचाता है। होलसेलर क्या करेगा, मैन्युफैक्चरर से लाएगा, रिटेलर होलसेलर से लाएगा और आखिर में आके हमको दे जाएगा। तो ये दोनों क्या है, एक लिंक है। कॉमर्स क्या है, एक लिंक है प्रोड्यूसर और कंज्यूमर तक, ताकि ये क्या कर सके, हिंड्रेंस ऑफ पर्सन, यानी दो लोग जब एक दूसरे को जानते ही नहीं है फिर वो कैसे कर सकते हैं अपना ट्रेड, by the help of commerce they will did their trade. Second one is helps in removing hindrance of place. प्लेस को कैसे करता है, अब मैंने जैसे आपको बोला वो कहीं फॉरेन में कोई भी चीज़ प्रोड्यूस हो रही है, कहीं भी प्रोड्यूस हो रही है, तो कैसे करेगा, वो कहाँ से अपने गोद में लेके आएगा, उसको अपने कंधे में उठा के लेके आएगा, नो, बाय द हेल्प ऑफ ट्रांसपोर्टेशन। ये जो ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी है ये प्रोवाइड करता है कॉमर्स हमें, राइट, हमने पढ़ा था ना, ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइड करता है। तो ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइड करने की वजह से क्या होगा, कोई भी चीज़ होगी जो मतलब कि अगर आपको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचानी है, हम लोग नॉर्मली कश्मीर के वो खाते हैं, क्या कहते हैं उसको, सेब वगैरह खाते हैं, राइट, तो वो सारी चीज़ें हम खाते हैं, तो क्या हम कश्मीर जाते हैं हमेशा, नहीं ना, हम लोग क्या हिमाचल प्रदेश जाते हैं, नहीं, व्हाट वी डिड, हमें ट्रांसपोर्ट करी हुई मिल जाती है यहाँ पे, हर एक चीज़ हर जगह प्रोड्यूस नहीं होती है, तो जहाँ पे भी प्रोड्यूस होती है वहाँ से उन सब चीज़ों को हमारे तक ट्रांसपोर्ट करवा दिया जाता है बाय द हेल्प ऑफ ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज़। थर्ड वन इज हेल्प्स इन रिमूविंग हिंड्रेंस ऑफ पर्सन, हिंड्रेंस ऑफ टाइम। टाइम का मैंने आपको बताया था, बाय प्रोवाइडिंग द फैसिलिटी ऑफ वेयर हाउसिंग कॉमर्स हेल्प्स इन रिमूविंग हिंड्रेंस ऑफ टाइम। टाइम क्या है वेयर हाउसिंग का, मैं आपको बताया था कि हर एक सीज़न में कोई भी गुड प्रोड्यूस नहीं होता है, तो उस गुड्स को हम पूरे साल कैसे बचा के रख सकते हैं, बाय द हेल्प ऑफ वेयर हाउसिंग, ताकि जब भी कंज्यूमर को उसकी ज़रूरत हो हम वेयर हाउसेस से उसको निकाल के सीधा कंज्यूमर तक सप्लाई कर सकते हैं। तो ये क्या करता है, हमें वेयर हाउसिंग की हेल्प से हमारा हिंड्रेंस ऑफ टाइम भी रिमूव करता है। फोर्थ वन इज हेल्प्स इन रिमूविंग हिंड्रेंस ऑफ एक्सचेंज। एक्सचेंज में कैसे हेल्प करता है, अब आप कोई भी चीज़ एक्सचेंज करते हो, आप लोग लोन लेते हो, आप लोग मेनी ऑफ टाइम्स आजकल हमारा बहुत चला है ना, कैश हम लोग यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम लोग विदाउट कैश चीज़ें यूज़ करते हैं, कैसे करते हैं, बाय द हेल्प ऑफ बैंकिंग। अगर बैंक नहीं होता हमारे बीच में तो क्या हम लोग बिना कैश के कोई भी ट्रांजेक्शन कर सकते थे, हम लोग एक जगह से दूसरी जगह कैश पहुंचा देते हैं, पैसे पहुंचा देते हैं, किसकी हेल्प से, बैंक की हेल्प से। तो ये एक्सचेंज करने में हेल्प करता है। अगर कभी भी रिटेलर को या बायर को कभी भी पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो क्या करेगा, बैंक के पास जाएगा, तो बैंक क्या कर रहा है, हमें एक्सचेंज में हेल्प करता है, राइट। फिफ्थ वन एंड लास्ट वन, हेल्प्स इन रिमूविंग हिंड्रेंस ऑफ नॉलेज। अब नॉलेज आ रहा है तो जहाँ नॉलेज आ जाए ना वहाँ याद रखना एडवर्टीजमेंट, हर एक चीज़ का ना इनका देखना, एक जगह पे इनका हर एक वर्ड का मतलब है। पर्सन आ रहा है यानी यहाँ पे हमारे रिटेलर होलसेल आ रहा है, प्लेस आ रहा है यानी ट्रांसपोर्ट आ रहा है, टाइम आ रहा है यानी वेयर हाउसिंग आ रहा है, नॉलेज आ रहा है यानी हमारा एडवर्टीजमेंट आ रहा है। तो यहाँ पे हमारा नॉलेज दे रखा है, तो नॉलेज यानी हमें क्या करता है, कॉमर्स एडवर्टीजमेंट की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है ताकि हम लोग क्या कर सके, हिंड्रेंस ऑफ नॉलेज रिमूव कर सकें, ठीक है। सो दैट वॉज आवर लास्ट टॉपिक एंड आई हैव कम्प्लीटेड माई, ऑलमोस्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है, कॉमर्स हो चुका है, उसके फंक्शंस हो चुके हैं, तो अब एक दो टॉपिक्स फर्दर बचे हुए हैं। सो आई थॉट कि इसको इतना बड़ा वीडियो ना करके आप लोग को समझ नहीं आएगा फालतू में, तो मैंने सोचा कि नेक्स्ट वीडियो में उसको डालते हैं। सो गाइज दैट्स इट फॉर टुडे, thank you for watching this video and please like share and subscribe my channel because guys मैंने बहुत लोगों को देखा है कि व्यूज़ तो आ जाते हैं लेकिन सब्सक्राइबर्स और लाइक्स आप लोग बिल्कुल नहीं करते हो, सब प्लीज़ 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 लाइक और सब्सक्राइब भी करो साथ ही साथ। एंड थैंक यू वंस अगैन ऑल ऑफ यू, लेट्स मीट इन द नेक्स्ट वीडियो, बाय।